बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है। मैं हूं करामत अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान कुकिंग। तो आज हम अपने व्यूअर्स के लिए एक नई रेसिपी लेके आए हैं। आज हम बनाएंगे कहवा। कहवा बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है ये। तो आइए मेरे साथ वीडियो करते हैं स्टार्ट। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आने वाली न्यू वीडियो आपके पास पहुंच सके। तो आइए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। कहवा बनाने के लिए हमने लिया एक पैन के अंदर डालेंगे पानी। फ्लेम को करेंगे ऑन और बॉयल होने तक इसको छोड़ देते हैं। पानी में बॉयल आ चुका है। अब हम इसके अंदर डालेंगे अपना कहवा। मेरे पास है पेशावरी कहवा, आप जो सा चाहिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ग्रीन कहवा भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं और वो पैकेट वाला भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये मेरे पास है पेशावरी कहवा, मैं वो डाल रहा हूँ। तो ये बड़ी ज़बरदस्त रेसिपी है। ये वेट को भी लूज़ करती है और जो है वो खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, उसके लिए भी ये बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है। तो आप इसको घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसके अंदर हम ये डालेंगे लहसुन के 2 टुकड़े और इसके साथ हम डालेंगे अदरक और इसको छोड़ देंगे बॉयल होने तक। ये अच्छी तरह पक जाएगा, फिर हम इसको दिखाएंगे इसका कलर कितना ज़बरदस्त आता है और ये कितना ज़बरदस्त बनता है ये। और इसके अंदर डाल देंगे अब हम चीनी आप अपने जायके के हिसाब से डाल सकते हैं, जितनी आप यूज़ करते हैं। मैंने 2 चम्मच डाले हैं इसके अंदर। ये नज़ला और ज़ुकाम के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है और गले की ख़राश के लिए भी ये बड़ी ज़बरदस्त है। और वेट को तो ये बहुत ही लूज़ करती है ये वाली रेसिपी जो हमारी। इसको घर पर ज़रूर ट्राई करें। हमारी वीडियो अच्छी लगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि आपके पास आने वाली हमारी न्यू वीडियो पहुंच सके। ये पेशावरी कहवे का टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट होता है। ये इस तरह का टेस्ट आता है इसका, जिस तरह होस्ट आप खा रहे हो या फॉक्स खा रहे हो, इस तरह का इसका टेस्ट आता है। ये बहुत ही ज़बरदस्त इसका टेस्ट है। अगर आपको कहीं से ये पेशावरी कहवा मिल जाए तो ये वाला यूज़ करें, ये बहुत ही ज़बरदस्त है। थोड़ा सा इसको हिला लेंगे ताकि ये जो हमारे पत्ते से हैं ये इसके अंदर मिक्स हो जाए अच्छी तरह और इनको अच्छी तरह बॉयल आ जाए। कहवा हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इसको छान लेंगे और कप के अंदर निकाल लेते हैं। तो आइए इसको निकालते हैं कप के अंदर। कहवा हमारा बिल्कुल रेडी है। बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है इसकी, बहुत ज़बरदस्त बना है ये। इसका कलर भी कितना प्यारा है, बिल्कुल येलो सा। और ये वेट को भी बहुत ज़्यादा लूज़ करता है और गले की ख़राश और खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, इसीलिए ये बहुत ही ज़बरदस्त है। हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और नई वीडियो तक मुझे दीजिए इजाज़त। रहमत अली को। अल्लाह हाफिज़।